ये कबूतर और गाय दोनों मिलकर एक ट्रेन की पटरी पर सेब के पेड़ को लगाते हैं। फिर उसी सेब के पेड़ पर पानी को डालते हैं। अब धीरे धीरे सेब के पेड़ से बहुत सारे फल आने लगते हैं और सेब का पेड़ बहुत बड़ा हो जाता है। तभी अचानक उसी पटरी पर ट्रेन आ जाती है और कबूतर ट्रेन को रोकने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन सेब के पेड़ से टकरा जाती है और सेब का पेड़ नष्ट हो जाता है। फिर कुछ समय बाद उसी पेड़ पर एक नया सेब का पौधा उग आता है, लेकिन कबूतर और गाय फिर भी रोने लगते हैं क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।